नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बेसन और आटे का हलवा। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और ये सर्दी लगने पर भी खा सकते हैं। इसे खांसी जुकाम हो तो भी इसे खा सकते हैं। बेसन बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है हमारे शरीर के लिए। तो चलिए देखते हैं हलवे को मैंने किस तरह से तैयार किया है। हलवा बनाने के लिए मैंने काजू ले लिए हैं, बादाम ले लिए हैं और ये गोला है, इसको कस लिया है। इसको मैंने छान लिया है और ये बेसन है और ये घी ले लिया है। अंदर मैं 1 कटोरी आटा ऐड कर लूँगी और 1 कटोरी बेसन ले लूँगी। अब दोनों को घी के साथ अच्छे से सुनहरा कलर आने तक भून लेंगे। इसको अच्छी तरह मिक्स करके भून लेंगे। अब मैं थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर पानी ऐड करूँगी। गैस को मैंने थोड़ा सा धीमा कर लिया है ताकि इसके छींटे ऊपर ना आए। अब गैस को थोड़ा सा तेज़ कर लूँगी और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी हिलाते हुए। पाँच से 7 मिनट अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ये देखिए ये बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसके अंदर चीनी ऐड कर लूँगी। चीनी हम अपने स्वाद के अनुसार लेंगे, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना भी मीठा खाना पसंद करें। अब मैं इसके अंदर चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। 5 मिनट तक इसे और पकाएंगे चीनी के साथ और इसमें अपने ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लेंगे। ये देखिए कुछ थोड़े से मैंने ऊपर से गार्निशिंग के लिए रख लिए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा बेसन और आटे का हलवा बनकर तैयार हो गया है और यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है और हेल्दी भी है। और खांसी जुकाम अगर हो, सर्दी लग जाए तो ये हलवा बनाकर खाएं तो तुरंत ही ठीक हो जाते हैं भाप लेने से। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।